आऊजबीमिन बसमीम अलकम वरम् वर्कात नादरी हम उम्मीद करती हैं कि आप लोग खैर व आफ़ियत से होंगे नादरी इस महँगई के दौर में और इस अफर तफरी के दौर में हर घर हर शख़्स परेशान है कि उसके घर में खाना पीना पूरा नहीं होता कि वो जो कुछ भी खाने पकाने के लिए बाज़ार में लेने जाती हैं तो वो सारा सामान नहीं ले पाते क्योंकि इतनी महंगाई हो चुकी है जो गरीब तबका है जो दुर्माना तबके हैं वो तो कर रह चुके हैं तो अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में जितना भी है उसमें इतनी बरकत पड़ जाए कि जो भी आप पकाएं वो सब खा रहे हैं अपना पेट भर लें और सब खुशी खुशी सो जाएं फिर सुबह खुशी खुशी उठें और अपने अपने काम पर चल पड़ें तो ऐसे हालात में आपने अल्लाह पर भरोसा करते हुए पाँच वक़्त नमाज की पाबंदी करनी है और खवातीन और मद हजरात ये काम कर लें सिर्फ एक मरतबा कुरान की छोटे से आयत है इसको पढ़ लिया करें तो इन शाला आपके घर में और आपके रिजक में इतनी बरकत होगी इतनी बरकत होगी कि आप पूरा महीना आपका ऐसे गुजरेगा कि जैसे आप कि रोज़ाना आपको तनख्वाह मिलती है रोज़ाना आपको पे मिलती है इस तरह आपके महसूस होगा इन शाम ये है कुरान पा का पारा नंबर है दो शैक़ल ताज कंपनी कुरान पा का पेज नंबर है थर्टी वन इकत्तीस सुरजोल्बकर सो बकर की आयत नंबर है दो सौ बारह दो सौ बारह का आयत नंबर का आखिरी हिस्सा आऊजबा शीम वल्लम शाहब वर्लाम शाहैर हिसाब जिसका तर्जुमा है और अल्लाह पाक रजत देता है जिसको चाहता है बग़ैर हिसाब किताब के यानी अल्लाह पाक जिसको चाहे जितना रज़त अता करे कोई हिसाब किताब नहीं है जिसको चाहे इज्जत दे जिसको चाहे ज़िल्ल दे तो ये इसका मतलब है कि अल्लाह पाक जिसको चाहे रिजक जिसक दे बग़ैर हिसाब के तो ये आप पढ़ लिया करें इसके पढ़ने का तरीक़ा ये है कि जब ख़वात जब किचन में जाना चाहती हैं सुबह को दोपहर को या शाम को को अपने किचन में या घर में ओपन जगह है तो वह खाने पकाने के जगह पर जाने से पहले एक मतलब इस आयत को पढ़कर जिस चीज़ को भी हाथ लगें उस पर फूंक मार दिया करें आटा है सब्जी है गोश्त है चावल है जो भी है एक मरतबा पढ़कर उस पर तंदम कर दिया करें और मद हजरा अगर अपना बिजनेस है तो वो अपने बिजनेस की जगह पर जाने से पहले गोदाम है शॉप है मार्केट है तो अपने दुकान में पाँव रखने से पहले एक मरतबा पढ़ लिया करें अगर जॉब करते हैं तो जिस जगह आप जाकर काम करते हैं उस जगह पर पाँव रखने से पहले पहले आपने एक मरतबा इस लगा को पढ़ लेना है तो इन शेज में देखते ही देखते कुछ ही दिनों में इतनी बरकत होगी इतनी बरकत होगी कि आप खुद हैरान हो जाएंगे कि मेरी हर जरूरत पूरी हो रही है और अलहमद लाला नहीं हो रही है। अपनी तमाम जरूरतें पूरी करने के बाद भी आपकी जेब खाली नहीं होगी ये सिर्फ और सिर्फ इस अमल के बरकत की वजह से होगा तो इस अमल को अपनी जिंदगी का मामूल बना लें इनशा अल्लाह पाक आपकी ज़िंदगी को बदल देगा दुआ है कि अल्लाह पाक हम सबको यह अमल करने की तफीक तो दें ताकि हम सब लोग तंदुरुस्ती जैसी मुसीबत से छुटकारा पा सकें आमीन सामीन अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफि